जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे सारे भाई खैर आफियत से होंगे। प्यारे भाई आज आपको चेक करवा रहा हूँ पाकिस्तान की नंबर 1 ब्रीड प्योर ओरिजिनल मक्खी चीनी बकरे मेरे भाई। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना। अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, अच्छे से अच्छा कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और भाइयों के साथ लाजमी इंशाल्लाह वीडियो शेयर कर दें। और इंशाल्लाह आज के बाद रेगुलर वीडियो आएंगी मेरे भाई। थोड़ी मसरूफियात थी, इसकी वजह से वीडियोज़ नहीं अपलोड कर पा रहे थे। फिर भी आज के बाद रेगुलर वीडियो आएंगी इंशाल्लाह, ऑफ़र के तौर पर वीडियो आएंगी। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें। आज भाइयों को दिखा रहा हूँ पाकिस्तान की नंबर 1 ब्रीड ओरिजिनल मक्खी चीनी बकरे मेरे भाई। मक्खी चीनी बकरे 2024 की कुर्बानी वाले जो बकरे हैं ना, वो आप दोस्त को चेक करवा रहा हूँ। माशाल्लाह A+ क्वालिटी के। और मज़े की बात यह है कि सारे के सारे बकरे मेरे भाई खट्टे कलर में है। कोई इसमें ब्लैक कलर में नहीं है, कोई इसमें रेड कलर में नहीं है। सारे के सारे खट्टे कलर में, बिल्कुल तोता नाक में। एक नंबर चीज़ जो A+ क्वालिटी के बकरे होते हैं वो बकरे चेक करवा रहा हूँ। इसमें मेरे भी आधे से ज़्यादा खस्सी हैं और कुछ आंडल भी हैं। तो इनका जो रेट है वो भी आप दोस्तों के साथ शेयर करता हूँ, क्या रेट है और कितने की ये लाट बनेगी और कितने बकरों की ये लाट है मेरे भी। आपको इंशाल्लाह गुलाम यासीन गोट फार्म पर लाटों के हिसाब से जानवर मिलेंगे। और लाट का यही होता है कि मेरे भी सस्ते जानवर होते हैं। काफ़ी ज़्यादा भाई बोलते हैं कि यासिन भी हम मंडी से ख़रीदारी करना चाहते हैं। मेरे भी मंडी का जो भी जानवर होता है आपको पता है, मंडी में ऐब नुक्स वाला जानवर आता है। कोई बंदा साफ़ सुथरा जानवर नहीं लेके आता। हर बंदा आपको पता है जिसमें ऐब हो नुक्स हो, जो बीमार वगैरह हो, वो सेल करते हैं मेरे भी। मंडी का यही जानवर होता है। फार्म का जो जानवर होता है वो आपको पता है ऐब नुक्स से पाक होता है माशाल्लाह। जानवर तंदुरुस्त है, हेल्दी जानवर होता है फार्म का मेरे भी। टोटल इसमें आ रहे हैं 30 बकरे। जो 30 का सेट है, इकट्ठे का सौदा होगा मेरे भाई। जो दोस्त भाई इकट्ठे लेना चाहेगा एक साथ रेट दूंगा। अगर इसमें से एक एक दो दो लेने हैं तो एक एक दो दो का 5-10 का अलग रेट होगा मेरे भाई। अगर कोई दोस्त भाई 20 दाने लेगा वो भी रेट एक साथ होगा। अगर कोई दोस्त भाई 30 दाने इकट्ठे लेगा वो भी वही रेट लगेगा। 30 का जो ऑफ़र है मेरे भाई, ऑफ़र के लिहाज से रेट दूंगा और ऑफ़र में एक ऐसी ऑफ़र दूंगा आप खुश हो जाएंगे मेरे भाई। बिल्कुल सस्ता रेट होगा, सस्ता रेट। और इंशाल्लाह यासिन भाई के साथ आपको इंशाल्लाह धमाकेदार ऑफ़र एक और भी देंगे, जिसमें आपको सारे के सारे बकरे बिल्कुल कार्गो फ्री होगी। यासिन भाई की कार्गो पूरे पाकिस्तान में बिल्कुल फ्री होगी अगर आप 30 के 30 इकट्ठे दाने उठाएंगे मेरे भाई। पहले इनके फेस क्वालिटी देखें। एज उम्र भी आप दोस्त के साथ शेयर करता हूँ। फेस क्वालिटी देख लें, बिल्कुल झालर में, नकोर में, तोता फेस में माशाल्लाह आउट क्लास चीज़ें हैं। पाकिस्तान की नंबर 1 ब्रीड और जिसे कामयाब तरीन ब्रीड बोलते हैं ना मेरे भाई, ये ब्रीड है मक्खी चीनी ब्रीड। ये ब्रीड वो है कि पाकिस्तान के जितने भी छोटे बड़े शहर हैं हर शहर में कामयाब है। चाहे जितनी सर्दी हो जितनी गर्मी हो ये बर्दाश्त करते हैं और हर बंदा इसे पसंद करता है। हर बंदा इस ब्रीड को पसंद करता है माशाल्लाह। बाकी जो इनका वेट वज़न है वो भी आप दोस्त के साथ शेयर करता हूँ, कितना कितना वज़न करते हैं और कितनी कितनी एज है ये भी आप दोस्त को बता देता हूँ। लेकिन जो रेट है मेरे भाई वो आप सुन लें। रेट मेरे भाई बिल्कुल सस्ता रेट है, ना होने के बराबर रेट है। जो इनका वज़न है आपको वज़न से भी कम आज रेट देने वाला हूँ। वज़न के मुताबिक भी आप दोस्तों को रेट नहीं दूंगा आज जो रेट होगा मेरे भाई। लोकेशन सुन लें, डेरा का दिखा पुल शोरिया केनाल सिटी गुलाम यासिन गोट फार्म। 24 घंटे कार्गो सर्विस मौजूद है इंशाल्लाह। ना पहले कभी रद्दो बदल हुआ मेरे फार्म पर, ना होगा। चीज़ क्वालिटी अच्छी होगी और आप आएँ हमें खिदमत करने का मौका दें। मेरे भी जानवर लें या ना लें वो होती है नसीब की बात। आप आएँ विज़िट तो करें इंशाल्लाह। अब जब भी डेरा का दिखाना है तो गुलाम यासिन गोट फार्म का आपने लाजमी विज़िट करना है, चक्कर लगाना है, जानवर चेक करना है, रेट चेक करना है। मेरा पूरे पाकिस्तान के जितने भी छोटे बड़े गोट फार्मर हैं तो मेरे भी उनको चैलेंज होता है, जो रेट मैं देता हूँ उस तरह का रेट कोई भी फार्मर आपको नहीं देगा। रेट मेरा एक तो कम होता है और दूसरे नंबर पर मेरे जो जानवर होते हैं माशाल्लाह असल क्वालिटी के होते हैं। जो भी चीज़ कैमरे के सामने लेके आते हैं मेरे भी एक नंबर चीज़ लेके आते हैं। आप दोस्तों को शौक करवाते हैं ना, अच्छी चीज़ का शौक करते हैं ताकि आप शौक करें, जानवर पालें, आगे आपको भी फ़ायदा हो, अच्छा खासा प्रॉफिट हो मेरे भी। बाकी इंशाल्लाह एक नंबर चीज़ है, टॉप पे आने वाली ब्रीड है। सेट 30 बकरों का है। 30 में एज उम्र मैं आपको बता दूं, कम से कम एज जो है ना, कम से कम छोटे से छोटा बकरा 8 महीने का, छोटे से छोटा बकरा 8 महीने का, वरना 9 और 10 11 महीने वाले हैं मेरे भी। 9 10 और 11 महीने वाले बकरे माशाल्लाह। जो कुर्बानी 2024 की ईद से ना, ये अभी 6 महीने, 5.5 6 महीने रहते हैं ना, तकरीबन ये 1.5 2 महीने के बाद ये कन्फर्म 2 दांत हो जाएंगे मेरे भी। खसी करवाएं और इनका आप प्रॉफिट देखें। प्रॉफिट आप दोस्त को बता देते हो कितना प्रॉफिट आता है। 30 बकरे आप पालते हैं ना,
तो मेरे भी 40 लाख रुपया कुर्बानी 2024 की तक आप आराम से कमा सकते हैं। 30 बकरियों का 40 लाख रुपया, वो कैसे है वो भी आप दोस्त को बताता हूँ। अगर आप खाली इधर से लेके आगे अपने गांव या अपनी सिटी अपने शहर में सेल परचेजिंग का काम करें ना, उसका भी आपको प्रॉफिट बता देता हूँ कितना प्रॉफिट आएगा। इधर से लेके आगे आप सेल करें, कम से कम फी बकरा आपको 10,000 रुपया रोज़ ही देगा मेरे भी, कम से कम। वज़न के हिसाब से मैं बात करूं, कम से कम जो वज़न है 30 केजी, 35 केजी, 40 केजी। बड़े से बड़ा बकरा 40 केजी का है, वरना 30-35 के दरमियान के है मेरे भी सारे के सारे जानवर। और जो कार्गो है मेरी पूरे पाकिस्तान में, यासिन भाई की ऑफ़र है, ये है कि कार्गो बिल्कुल फ्री होगी। 30 बकरे की कोई आपने नहीं देनी कार्गो, कुछ भी नहीं देना, जो चार्जेस हैं ऊपर आएंगे। सिर्फ आपने इनका जो है ना रेट बताऊंगा वो रेट आपने देना है। माशाल्लाह रेट बिल्कुल इंतहाई मुनासिब होगा, माकूल रेट होगा। रेट में काफ़ी ज़्यादा भाई बोलते हैं कि यासिन भी आप कुछ कम कर दें। मेरे भी जो रेट होता है मेरे भी उसमें कोई बारगेनिंग नहीं होगी, कुछ काम नहीं होगा, रेट फाइनल होगा जिसमें 1 रुपया भी कम नहीं करूँगा। और एज उम्र मैंने बताई है कम से कम 8 महीने का है, 8 से लेके 11 महीने तक का बकरा इसमें मौजूद है। और झालर फेस एक एक बकरे की चेक करवा रहा हूँ, बिल्कुल छोटे छोटे सींग हैं, चिपटे सींग, एक नंबर चीज़ है, प्योर ओरिजिनल मक्खी चीनी। आप कहीं भी चले जाएं, पाकिस्तान की किसी भी मंडी पे चले जाएं, किसी भी गोट फार्मर के पास चले जाएं, इस तरह का रेट कोई फार्मर नहीं देगा। अगर आप मंडी में जाएं, कहीं भी जाएं, इस तरह के बकरे का रेट होगा कम से कम 50,000 रुपया। कितना? कम से कम 50,000 रुपया मेरे भी। लेकिन आपको आपका भाई देगा बिल्कुल सस्ते रेट में, क्योंकि आप प्रॉफिट कमाएं। और फिर भी इंशाल्लाह जो चीज़ देते हैं कैमरे के सामने, जो चीज़ लाते हैं एक नंबर चीज़ लाते हैं। अगर कोई बंदा आपके जानवर देख के हाँ बोले भाई जानवर एक नंबर खड़े हैं भाई के पास, ये चीज़ होती है। अच्छे जानवर की ये खासियत होती है मेरे भी, जिस टाइम सेल करना चाहें आराम से सेल कर सकते हैं। इनके ऊपर जितना मेहनत करें ना, एक बकरे का प्रॉफिट मैं आपको बता दूँ तो जो एक बकरे का खर्चा है वो भी आप दोस्तों को बता देता हूँ। अगर आप 6 महीने इनके ऊपर पालते हैं, 6 महीने फ़ी बकरे का आप लगाएं मेरे भाई, फ़ी बकरे का जो ख़र्चा होगा कम से कम 10,000 रुपया। आप जितना भी अच्छी चीज़ खिलाएं, जितना भी अच्छी चीज़ खिलाएं ना, 12,000 15,000 रुपया हो सकता है ना। 15,000 रुपया फ़ी बकरे का आप ख़र्चा लगा लें मेरे भाई, ठीक है ना। अभी ये आपको जानवर जो है ना, जो रेट है वो आपको बता देता हूँ। रेट ये अभी जानवर आपको फ़िक्स और फाइनल रेट के साथ 30 बकरे 30,000 के हिसाब से लगाऊंगा मेरे भाई। 30 बकरे 30,000 के हिसाब से 45 केजी वाला बकरा है मेरे भाई, एक नंबर चीज़ है। और डबल हड्डी चौड़े छाते वाले बकरे हैं मेरे भी। तो 30 बकरे 30,000 के हिसाब से फिक्स फाइनल रेट है। और अगर इनके ऊपर खर्चा मज़ीद जो है ना 15,000 रुपया खर्चा डाल दें, तो मेरे भाई 2024 की कुर्बानी तक फ़ी बकरा आपको 45,000 में पड़ जाएगा। और 45,000 बकरा उधर सेल होता है मेरे भी, आपके जितने भी आपके शहर में जितना भी सस्ता रेट हो जाए, सस्ता रेट हो जाए, कम से कम 1 लाख से ऊपर का बकरा सेल होता है इस नस्ल का मेरे भी। 1 लाख से तो स्टार्टिंग है, 1.5 लाख, 2 लाख, 2.5 लाख के इतने का बकरा बिकता है। बाकी इसका आप प्रॉफिट चेक करें, कम से कम आप 2024 की कुर्बानी तक 40 लाख रुपया प्रॉफिट इस बकरों से कमा सकते हैं। 30 बकरों से जितना क्वांटिटी कम करेंगे उतना प्रॉफिट भी कम आएगा। आपको 100 बकरा चाहिए, 200 बकरा चाहिए, उसके साथ साथ रेट भी, मुनाफा भी, प्रॉफिट भी बढ़ता जाएगा मेरे भाई। कार्गो बिल्कुल फ्री होगी। लोकेशन डेरा का दिखा, व्हाट्सअप कॉल नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है। इन्हीं नंबरों के ऊपर आपने रब्ता करना है, व्हाट्सअप कॉल करनी है। तो ये